पहली बात तो बीटीएस आर्मी को आर्मी कोई हमारे को प्रोटेक्शन तो देते नहीं, तो बीटीएस आर्मी बोलते हो। दूसरी बात, जब ये भाई आर्मी में गए उन्होंने ऐसा तमाशा बनाया जैसे क्वीन एलिजाबेथ 3 मर गई, ऐसा तमाशा बनाया कि वो आने से पहले ही मर जाएगी भाई। और बात रही आई कांटेक्ट की, भाई क्या मिलेगा इससे? आई कांटेक्ट बना के, इन खुसरो से आई कांटेक्ट बना के मिलेगा क्या भाई? कौन सी शर्म आ रही है? तुम में से किसी और को शर्म आई तो बताना भाई मुझे। खैर तुम वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसी वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है भाई।